कभी कभी सबसे खूबसूरत पल वो होते हैं जिसमें शोर नहीं, छोटे छोटे पलों का हिस्सा होता है। बिंदी, चूड़ी, रंग। आप सोच रहे होंगे मैं ये क्या लिख रही हूँ। आज चलना है मार्केट क्योंकि परसों है मेरा व्रत और उसके लिए श्रृंगार का सामान लेना है। तो आ जाओ, तैयार होते हैं और मार्केट चलते हैं। आज का दिन बाजार की हलचल, गन्ने का जूस और घर के बने गोलगप्पों के नाम। कितनी बढ़िया चीज़ है। मतलब किसी को चाटा मारना हो तो उसको बोलो लाओ मैं लगा देता हूँ और उसके बाद इससे मैं सुंदर दिखने लगूँ थोड़ी सी। ड्रेस को 3 बार बदलने के बाद, सॉरी 3 बार बदलने के बाद अब फाइनली ये डिसाइड हुआ है। इससे पहले कुछ और अब ये। तो अभी मैं जल्दी से पूजा कर लेती हूँ और अब गए नहाने के लिए, नहा के आ जाते हैं फिर चलेंगे। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अनजाने में ट्विनिंग देखो, ब्लैक कलर ट्विनिंग हो जाती है। तो चलो ऑटोमेटिकली निकल जाता है वैसे ब्लैक शर्ट अगर जिसका ब्लैक देखता हूँ। चल रहे हैं मार्केट और मुझे खरीदना है चूड़ी बिंदी और मुझे पास खरीदना है किचन का सामान। बहुत पास जा रहे हो। यस, इसको खरीदना है चूड़ी बिंदी और मुझे खरीदना है किचन का सामान। चलो खरीदते हैं। किचन का वाह, सामान। किचन का सामान नहीं लेना है। लड्डू बनाना है किसको? लड्डू किसको बनाना है? हाँ हाँ ठीक। तो हम जा रहे हैं मार्केट, आ जाओ। गर्मी में गन्ने का रस चुपचाप सारी थकान को दूर कर देता है। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया इतनी तेजी से बदल रही है, आने वाली जनरेशन को शायद ये चीज भी देखने को ना मिले। जैसे हमें बहुत सारी चीजें नहीं देखने को मिलती हमारे पेरेंट्स के टाइम पे, वैसे उन्हें भी शायद ये चीज देखने को ना मिले। शायद वो ये चीज महसूस भी ना कर सके कि जब एक सामान एक दुकान पे नहीं मिलता और उस सामान के चक्कर में 4 जगह चक्कर काटना होता है, उसकी फीलिंग क्या होती है। ये खुद में ही एक अच्छी फीलिंग है। आज के डिनर में है गोलगप्पे। हम बाहर से गोलगप्पे ले आए हैं क्योंकि घर में बनाने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए था। तो मटर बॉईल कर लिया है और अब पानी की तैयारी करेंगे। थोड़ा सा पुदीना वाला, थोड़ा टैंगी सा, स्वीट तो नहीं और तीखा ज़्यादा। आ जाओ। अपने हाथों से खाना बनाना सिर्फ एक खाना बनाने की प्रक्रिया नहीं होती है, वो एक प्यार होता है जो तैयार किया जाता है। वरना आप स्वयं सोचिए कि मसाले वही हैं, सब्जी वही है, तेल वही है, लेकिन हर एक का स्वाद अलग आता है। हर एक के खाना बनाने का तरीका अलग होता है। यह प्यार ही तो है जो हमें एक साथ जोड़ता है। तिनका मसाला अलग करना है।
मजा आ गई। सब तैयार है तो आजा। बचपन की यादों में से एक गोलगप्पा जरूर रहेगा, और गोलगप्पा एक फीलिंग है जो आपके मन को भी तृप्त कर देता है। on hums like a subtle